दोस्तों नमस्कार, कैसे हो। देखिए बच्चे, नन्हे मुन्ने बच्चे एंजॉय करते हुए ज़िंदगी की पहला स्टेप बच्चों का, जिसके अंदर एक भगवान रूपी ये रहते हैं और यही एक जीवन का पहला आधार है, जिससे आगे बढ़ते हंसते खेलते बड़े हो जाते हैं। इससे बड़ा मौका कहीं नहीं मिलता बच्चों।